चार मीनार पुलिस क्राइम स्टाफ ने आज एक आदि सारिक को गिरफ्तार करते हुए उसके पास से 31,31,150 रुपये नकद रकम, एक लैपटॉप, 4 घड़ियां, 2 चांदी के चेन, चूड़ियां और दीगर सामान बरामद कर लिया। गिरफ्तार किए गए मुलजिम की शनाख्त 19 साला मोहम्मद नासिर साकिन भट्टेपल्ली फलकनुमा के तौर पर की गई है। मोहम्मद नासिर चार मीनार पुलिस स्टेशन के 2 और फलकनुमा पुलिस स्टेशन में 1 केस में मतलूब था। साउथ जोन डीसीपी गजाराव भोपाल ने मुलजिम और जब्त की गई अशिया को मीडिया के रूबरू पेश करने के बाद मुलजिम मोहम्मद नासिर को जुडिशियल रिमांड में भेज दिया। सेंट्रल जोन कमिश्नर्स टास्क फोर्स टीम ने ड्रग इंस्पेक्टर के इश्तराक से एक मुसद्दिक़ा इत्तला पर कार्रवाई करते हुए गोशा महल में वाक़ अग्रवाल फार्मेसी पर छापा मारा। इस दौरान पुलिस ने गैर कानूनी तौर पर बिना डॉक्टर के प्रेस्क्रिप्शन के नाबालिग बच्चों को कफ सिरप फरोख्त करने पर जयंत अग्रवाल नामी शख्स को गिरफ्तार करते हुए 154 कफ सिरप की बॉटल्स जब्त कर ली। बाद गिरफ्तार किया गया शख्स और जब्त की गई दवाइयों की बोतलों को आगे की कार्रवाई के लिए बेगम बाजार पुलिस के हवाले कर दिया गया।